एक किसान और बंदर दोनों मिलकर खूब मेहनत करके जंगल में एक छोटी सी झोपड़ी बनाते हैं। बंदर दूर दूर से लकड़ियां लाता है और किसान दिन रात मेहनत करके झोपड़ी तैयार करता है। धीरे धीरे दोनों मिलकर एक मजबूत झोपड़ी बना लेते हैं। एक दिन किसान झोपड़ी के बाहर बैठकर आराम कर रहा होता है। तभी अचानक से आसमान में काले बादल छा जाते हैं और बहुत तेज आंधी आ जाती है। आंधी इतनी तेज होती है कि उनकी झोपड़ी उड़कर दूर चली जाती है। बेचारा बंदर ये सब देखकर रोने लगता है, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।